Good morning, students. Today we will read a new lesson. Okay, and the lesson name is My School. Already you know what is the name of your school? What is the name of your school, Jibe? Yes, my school name is Sanskar the Gurukul International School. Okay, my school name is Sanskar the Gurukul International School, Jabalpur. You are same like that, no? Yes, very good. Today we will read about the school. Who is your principal? Who is your director? Who is your chairman, sir? Okay, what is the name of your chairman, sir, your director, sir, and your principal, ma'am? So these all we are already reading, yes or no? But today we will read some more about the school. Okay, so first come to the point, children. Why do you go to school first? You tell me. At home also your mother is teaching you, yes or no? At home also your mother is teaching you ABCD, everything. Okay, whatever you are getting, the school work, homework, class work, everything. Okay, so you are going to home and with the help of your mother you are reading again and again. Yes or no? You are doing homework also. But what is the need? You are coming to school. क्यों आप स्कूल आ रहे हो? आपकी मम्मी भी तो पढ़ा सकते हैं आपको, इसीलिए आ रहे हैं. क्यों? देर आर सो मेनी टीचर्स आर देयर, यस और नो? टीचर्स आर देयर इन द स्कूल एंड दे टीच अस, यस और नो? हमको टीचर पढ़ाते हैं और हम फॉर स्टडी ओनली, टू स्टडी एंड टू लर्न ओनली वी आर कमिंग टू स्कूल, यस और नो चिल्ड्रन? सो टीचर, व्हाट इज द वर्क ऑफ टीचर? टीचर का काम क्या है बताइए. यस, टीचर का काम यह है कि हमको वो बहुत सारी चीज पढ़ाते हैं, हमको ABCD सिखाते हैं, हमको 1, 2, 3 पर गिनती सिखाते हैं, काउंटिंग सिखाते हैं, यस और नो? बहुत सारा चीज सिखाते हैं, हमको गुड मैनर्स सिखाते हैं, है ना? किस एल्डर्स को ओबे करना है, यू हैव टू ओबे द वर्क elders, we have to respect our elders, how to talk with elders, how to talk with our teacher, how to talk with our parents, okay, everything, huh? So teaching also as well as sanskar, our culture, yes or no? These are, we are learning from the school. Okay, so our parents also make learning us, yes or no? They also make learn us. Okay, they are also teaching the sanskar, culture. Okay, but there is some different. Why do you come? But so school is called second home. School is called second home. Okay, हमारा दूसरा घर है school. ठीक है, हम school को हम दूसरा घर कहते हैं children. So we come to school to learn and study. We come to school to learn and study. Okay, so what are the things you learn in the school? There are so many things you learn in the school. Now I told, teachers teach you good habits, teachers teach you good manners, teachers teach you new things, how to respect your elders, yes or no? Teachers teach you how to play games, how to play the गेम्स एंड से द थिंग्स टू विद अदर्स, ये सुनो, कैसे हमको दूसरों के साथ शेयर करना है हर चीज़ को. ओके, हेल्पफुलनेस कैसे हमको होना है, हेल्पिंग नेचर हमारे अंदर क्रिएट करते हैं टीचर. ओके, हमको बड़ों को सम्मान देना है, ये हमारा संस्कार है, ये हमको टीचर सिखाते हैं. ओके, गुड मैनर्स कि हमको बड़ों का फुट टच करना है, पैर छूना है. ओके, व्हेनेवर the guests are coming to our home, so we have to respect them, we have to touch the feet, yes or no? So these are the culture, these are the culture as well as study. Okay, from our book, who we will teach? Teacher, only the teacher will guide you. Teacher is the teacher only teach you, so teacher is called guru, yes or no? Teacher only is called गुरु, हम टीचर को गुरु बोलते हैं.
सोचिए रे, अभी तो हम पढ़ लिए हमारा स्कूल का नाम है ना, हम जानते हैं कि मिस्टर अमित कुमार जैन सर इज अवर डायरेक्टर, ये सब नो, ही इज अ डायरेक्टर ऑफ संस्कार गुरुकुल। मिस्टर रतनलाल जैन सर इज अवर चेयरमैन, ही इज अ चेयरमैन ऑफ संस्कार गुरुकुल इंटरनेशनल स्कूल। एंड मिस एस वी राजेश्वरी मैम इज अवर प्रिंसिपल। ओके, सो यू नो दिस वर्ड, बट देर आर सो मेनी थिंग्स आर देयर चिल्ड्रन, ओके, अबाउट द स्कूल वी विल रीड अबाउट दैट। ओके, सो चिल्ड्रन, व्हेन यू कम टू स्कूल देर आर सम रूल्स एंड रेगुलेशन आर देयर इन स्कूल। सो व्हेन यू कम टू स्कूल, फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट आर यू डूइंग, यस यू आर गेटिंग रेडी विद क्लीन एंड नीट यूनिफॉर्म शूज, यस और नो, एंड यू आर कमिंग टू स्कूल। आफ्टर दैट यू आर टचिंग द फिट टू योर टीचर, यस और नो, आफ्टर दैट सम रूल्स आर देयर विच यू हैव टू फॉलो, ओके, व्हाइल यू आर इन द स्कूल। ओके, सो व्हाट आर द रूल्स चिल्ड्रेन यू हैव टू मेंटेन, टेल मी प्लीज। कीप, फर्स्ट ऑफ ऑल कीप क्लीन एंड नीट योर क्लासरूम, बिकॉज ऑल डे वी आर सिटिंग इन द क्लासरूम ओनली, हम क्लासरूम में ही बैठते हैं पूरा दिन, तो हम गंदगी में बैठना पसंद करेंगे क्या? हाँ, डू यू लाइक टू सिट? नो ना, यस, सो नीट एंड क्लीन प्लेस, यू लाइक टू सिट इन नीट एंड क्लीन प्लेस ओनली, यस और नो, यू डोंट लाइक टू सिट इन डर्टी प्लेस, यस और नो, आई ऑल्सो डोंट लाइक टू सिट इन डर्टी प्लेस। सो वॉट आई हैव टू डू एंड यू हैव टू डू, यस, यू हैव टू क्लीन अवर क्लासरूम। इफ एनी रेपर्स ऑल्सो यू सी इट इज लेइंग ऑन द फ्लोर, सो इमिडिएटली वी विल पिक दैट, ओके, द बिट्स ऑफ पेपर और रेपर्स, ओके, सो इमिडिएटली वी विल पिक एंड इट वे वी हैव टू थ्रो इन द डस्टबिन। सो दीज आर द नीटनेस एंड वन थिंग। सेकेंड थिंग इज डू नॉट मेक नॉइज, वेन एवर यू आर सिटिंग इन द क्लासरूम यू शुड नॉट मेक नॉइज, चिल्लाना नहीं है, हल्ला नहीं करना है, ये सब नो। सो इसमें क्या होता है, एटमोसफियर में बहुत ही नॉइज़ पोल्यूशन आ जाता है, ओके चिल्ड्रेन, नॉइज़ पोल्यूशन के बारे में आप नेक्स्ट क्लास में ऊपर हम पढ़ेंगे, क्लास टू क्लास थ्री में और पढ़ेंगे, ओके, पोल्यूशन, क्योंकि ना चारों तरफ हल्ला होता है, सो वी आर नॉट फीलिंग फ्री, ये सब ना चिल्ड्रेन। सेकेंड थिंग, थर्ड थिंग इज डू नॉट राइट ऑन द वॉल्स, ओके, थर्ड थिंग ये है कि हमको कोई भी दीवार में या ब्लैकबोर्ड में, मतलब अननेसेसरी थिंग्स, ओके, वी शुड नॉट राइट, ओके चिल्ड्रेन, हमें इधर उधर कुछ लिखना नहीं है, यस और नो। नेक्स्ट, कीप स्कूल क्लीन, ओके, स्कूल को भी साफ रखना है, एंड वेयर नीट यूनिफॉर्म एंड अवर शूज ऑल्सो, देयर आर सम रूल्स एंड रेगुलेशन वी हैव टू फॉलो इन द स्कूल, ओके चिल्ड्रेन, सो टुडे इज इनफ, ओके, फर्स्ट यू रीड हाउ मच आई टोल्ड यू, ओके, फर्स्ट यू फॉलो, टुडे हाउ मेनी ऑफ यू फॉलोड टू मी एंड माई वर्ड्स, ओके, टुमारो आई विल आस्क यू, ओके चिल्ड्रेन, थैंक यू।